फ्रेंड्स नमस्कार, मेरा नाम सौरभ है और आप देख रहे हो मेरा यूट्यूब चैनल रियल टॉक सौरभ। आज एक रेडिको आई है मेरे पास। स्टार्टिंग उसमें प्रॉब्लम बहुत ही अजीब है एक्चुअली, क्योंकि मेरे सामने फर्स्ट टाइम ही आई है। और इस गाड़ी में आवाज़ है, जब हम क्रैंक करते हैं, गाड़ी स्टार्ट करते हैं तो उस टाइम पे एक नॉइस आती है क्रैंकिंग के टाइम पे। ठीक है, तो उस आवाज़ को हम फाइंड आउट करेंगे किस चीज़ जगह से है, किस वजह से है, किस पार्ट की वजह से है। तो वो चीज़ चेक करके फाइंड करके उसको ठीक भी करेंगे उस आवाज़ को। ठीक है फ्रेंड्स, तो लाइक शेयर और कमेंट तो करो ही करो यार, प्लीज़ चैनल को भी सब्सक्राइब करो, क्योंकि मैं जेन्युइन चीज़ डालता हूँ और अकेला हूँ यहाँ पर, अकेला ही मेहनत करता हूँ। कोई मुझे सपोर्टिंग में कोई लड़का नहीं है। जैसे सब लोगों की टीम होती है, इलेक्ट्रिशियन भी होता है उनके पास, हर तरह के लोग होते हैं, डेंटर फेंटर हर चीज़ की वीडियो लोग डालते हैं, बट मैं अकेला ही हूँ। इलेक्ट्रिशियन भी मैं खुद ही हूँ, बट एक सलीम सर है मेरे साथ, वो इलेक्ट्रिशियन है, वो कभी कभी हेल्प कर देते हैं। फिर भी मैक्सिमम काम मैं अकेला ही करता हूँ। तो प्लीज़ सपोर्ट करो यार मुझे, और चैनल को सब्सक्राइब करो मेरे को ज़्यादा से ज़्यादा। जेन्युइन चीज़ डालता हूँ कि एकदम उसी जगह पे जाके कि ये ही चीज़ है, इस वजह से ये चीज़ चेंज होगी, प्रॉब्लम है इस गाड़ी में, ये प्रॉब्लम है और इसकी वजह से है और ये चीज़ चेंज होगी। ठीक है, तो चलो फ्रेंड्स गाड़ी पे चलते हैं और देखते हैं क्या दिक्कत है। ठीक है, चलो फिर। क्रैंक करो, बंद करो, चलो दोबारा। ठीक है, और दोबारा करो, चलो एक बार फिर से। ठीक है, तो ये देखो फ्रेंड्स, ये है ना इसके दांते फ्लाई व्हील के, ये देख रहे हो, ये दांते ना इसके कट गए हैं ये। तो ये क्या होता है, जब क्रैंक करते हैं हम उसी टाइम पे सेल्फ की जो गरारी होती है उसमें फंसे रह जाते हैं, गरारी को वो पीछे नहीं आने देता, और उसी वजह से क्रैंकिंग के टाइम पे आवाज़ आती है। तो ये फ्लाई व्हील ख़राब है, ये चेंज हो जाएगा। नया फ्लाई व्हील भी दिखाऊंगा, इस तरह से नहीं होता जिस तरह से ये हो रहा है यहाँ पे। ठीक है ना, तो इसका यही सॉल्यूशन है, आवाज़ बंद हो जाएगी क्रैंकिंग के टाइम पे जो आती है, फ्लाई व्हील चेंज हो जाएगा। दिखाऊंगा फ्लाई व्हील चेंज करके भी, नहीं स्टार्ट करके वीडियो बना के दिखाऊंगा। ये देखो दोस्तों, ये बदल दिया हमने फ्लाई व्हील, ये यहाँ से दांत इसके ख़राब हो रहे हैं ना ये, तो गाड़ी में इसी की आवाज़ थी। ठीक है, तो नया फ्लाई व्हील मैं अभी यहाँ था नहीं तो लड़कों ने लगा दिया, तो तब तक लग चुका था गाड़ी में। गाड़ी ऊपर उठा के मैं दिखा देता हूँ। ठीक है, ये दांते यहाँ से ख़राब हो गए थे, ये देख रहे हो कट। तो ये क्या करते थे, सेल्फ की गरारी को यहाँ फंस जाती थी, निकलने नहीं देते थे। इस वजह से ऑन द स्पॉट जब क्रैंकिंग होती थी उसी टाइम पे बहुत बुरी आवाज़ आती थी, मतलब नॉकिंग साउंड सा आता था। मैं भी गाड़ी उठा के लिफ्ट पे उसमें दिखाता हूँ नया फ्लाई व्हील। ठीक है, उठा के और आवाज़ भी सुनाता हूँ स्टार्ट करके गाड़ी की। ये देखो दोस्तों, नया है बिल्कुल ये। ठीक है, ये देखो अभी इस पर पेंट भी नहीं हटा है, और ये देखो दांते बिल्कुल ओके हैं, एकदम नए दांते हैं गाड़ी इसके फ्लाई व्हील के, देख रहे हो, नया फ्लाई व्हील है ये। ठीक है ना, तो ये फ्लाई व्हील का ही डिफेक्ट था इसमें, तो देखो यही था। ठीक है, मैं अब गाड़ी स्टार्ट और करके दिखा देता हूँ, एंड क्रैंकिंग जो करते टाइम नॉइस आ रही थी वो भी ओके हो गई है। चलो बाबू स्टार्ट करो गाड़ी, क्रैंकिंग करो, बंद करो, स्टार्ट करो, बंद करो, स्टार्ट करो। अब देखो बिल्कुल स्मूथ है गाड़ी, एकदम ओके है, क्रैंकिंग टाइम पे कोई नॉइस नहीं है गाड़ी में। तो यही था इस वीडियो में, फ्लाई व्हील की वजह से क्रैंकिंग के टाइम पर। बंद कर दो गाड़ी।
उसी टाइम पर नॉइस आता था, मैक्सिमम टाइम लगता कि जैसे सेल्फ में हो, बट वो फ्लाई व्हील की वजह से आवाज़ थी। ठीक है, तो फ्रेंड्स हम ये ध्यान रखेंगे कभी भी अगर ऐसी आवाज़ आती है तो सेल्फ ना चेंज करके पहले फ्लाई व्हील को चेक करना है कि उसमें तो कोई इफेक्ट नहीं है उसके दांतों पे किसी चीज़ पे। ठीक है फ्रेंड, थैंक यू सो मच। इस वीडियो में इतना ही, एंड लाइक शेयर और कमेंट करो यार, सबसे ज़्यादा सब्सक्राइब भी करो यार मेरा चैनल। थैंक यू। तो फ्रेंड्स आपने देखा इस वीडियो में फ्लाई व्हील की वजह से ये दिक्कत थी। हमें लगता है कभी कभी कि सेल्फ की वजह से हो, क्योंकि जब हम क्रैंकिंग करते हैं तो सेल्फ ही पहले स्टार्ट करता है गाड़ी को। तो इसमें फ्लाई व्हील मिला, फ्लाई व्हील के दांते ख़राब थे, उस वजह से वो क्रैंकिंग के टाइम पर ही नॉइस करती थी गाड़ी। फ्लाई व्हील ख़राब था, इस वजह से दिक्कत आती थी। बट अगर ये नॉइस क्रैंक करने के बाद तब आए, जैसे हम सेल्फ छोड़ देते हैं, मतलब क्रैंकिंग को की जो होती है जिससे हम चाबी घुमा के गाड़ी स्टार्ट करते हैं, सेल्फ मारने के बाद गाड़ी चाबी को छोड़ दें, उसके बाद आवाज़ आए फिर करके, तो वो होती है स्टार्टर मोटर की, सेल्फ की। ठीक है, बट ये क्रैंकिंग के टाइम पे सेल्फ मारते टाइम ही आवाज़ आ रही थी, तो ये फ्लाई व्हील की वजह से थी। ठीक है फ्रेंड्स, तो ये किसी भी गाड़ी में हो सकता है, निसान की, डेटसन की, और मारुति हो चाहे होंडा हो, कोई भी हो, सब में यही सेम प्रोसेस लगेगा। ठीक है फ्रेंड्स, तो एक बार फिर से कह रहा हूँ, लाइक शेयर कमेंट और करो यार, सपोर्ट करो। चलो, थैंक यू सो मच फ्रेंड्स, जय हिंद।